Dar. क्या नाम है? ब्रदर आठ शामी अली हमदर्द के नाम से नंबर लिखा होगा। एक शामी करके लगाओ। वाला बोर्ड है उससे शुरू करना काउंटर की भी पूरी बना। सारे ये जो है ना जार जा रहे हैं। हाँ जार जा रहे हैं। शुगर नहीं जाता है। ये जा रहा है नहीं जा रहा है। कब जाना है? 9 महीने बाद। यार महीने की होगी ये तो खुले ले आया ना। राजा से लेके ना भाई 260 करना 260 10 रुपये खुले हैं भाई। हाँ वीडियो जोड़ का 10 मिनट
का नहीं बोल वो बोल नहीं वाले देखा था सबका जो बात सबका जो बात भैया मोबाइल मेरा हमारे बस सबका फिलहाल भाई काटो ना पानी डबल अंडा फिलहाल भाई एक डबल अंडा पैक कर दीजिए अली हमदर्द के नाम से वीडियो बनाएंगे ठीक है थोड़ा आगे हो जाओ वीडियो ना खराब भाई बिलाल भाई 5 नहीं 5 लाल भी एक है मेरा डबल एक है मेरा दो डबल भाई जियो न्यूज़ से जा रही दुकान फेमस हो रही है पता नहीं लग रहा हाँ जी चाचा सिर्फ भी आना चाहिए बिच जल्द से जल्द बता दे कोई साइन दे दे ये नहीं होता कि आप करके सो जाओ तुम्हें पास ही न रहे तो गलत मुझे तो नहीं इस तरह का मुझे लाला लिखी इतनी नजर मुझे फटा नजर आ गया ख्वाब में लगा पहले फटा ही है फिर दादी कहती फटा तो होगी क्या बना रहे जो वॉकटी नहीं सच में तुमने भी बनाया था जगह पे लगा नया रंग निकला है कोई शुक्र है ग्राफिक नहीं निकले हैं भाई अब मैं लगवा लूँगा प्यारे निकले भाई प्यारे नया आ गया ग्रीन ग्रीन कलर का वैसा निकला वो छोड़ वो अच्छी बात है जो उसकी ग्राफिक्स निकले ना वो मुझे पसंद है अब मैं चेंज करवा लूँगा नहीं आवाज आ रही यार आप इधर आ जाओ यार क्या हो गया आपको आराम से बात कर रहे हैं बहन की बात कर रहे हैं हंसते बंदा उसकी आवाज यार कौन सा खाएगा डबल अंडा खाएगा हेलो दो चेक कर यार लान दे और सुना दे भाई मारे सरकार का राजी में मसला ही बोल रहे भाई डरा अकेला था ये पैकेट भाई यूट्यूब पर क्या नाम है स्ट्रीट फूड लाल भाई अच्छा दो डबल अंडा बर्गर एक शामी चल चल पैकेट रखेगा ना पैकेट रख का नहीं यार
भाई ने अपने यार लाइक करें, सब्सक्राइब करें। यार एडिट कर दो बात यही की बड़ी ये पूरी बनानी चल यार चल बहुत स्पीड मार चल बाकी Mama 30 में गया अल्लाह कैमरे में दाम मिला दे दरगाह में कुछ चला गया शादी दे देना तस्वीरें ले रहे हो? हाँ वो भी साथ वीडियो भी साथ वो थोड़ा सा पीछे खड़ा हो गया सैन बोर्ड की उधर दूसरी शॉप पे बनाई थी लड़के ने बड़ी प्यारी बनाई हाँ? एक होती है व्लॉगिंग होती है, एक रैंडम होता है, ये रैंडम वाली है। दुकान का नाम तो आना हाँ वो तो आ जाएगा। इधर से ही बना लो ये इधर भी यही लिखा है उसकी बुक ज़्यादा है ना रिजल्ट ज़्यादा आ रहे हैं कैमरा गंदा होया पिया माइनस जो लगा है साफ करने से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये 14 ये ज़्यादा अच्छा है। रह गया यार हम काम में काट